एक घने जंगल में चिराग नाम का एक छोटा सा खरगोश रहता था। एक दिन उसे रास्ते में चमकती हुई एक नीली पत्थर मिली। जैसे ही उसने उसे उठाया, पत्थर बोल उठा, मैं जादू से भरा हूँ, लेकिन मेरा इस्तेमाल सिर्फ नेक दिल ही कर सकता है। चिराग ने उस पत्थर से जंगल के सभी जानवरों की मदद की, किसी को खाना, किसी को पानी और किसी के लिए रोशनी। अंत में पत्थर बोला, सच्चा जादू दयालुता में होता है। और पत्थर चमकते हुए आसमान में उड़ गया।